प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौरे से पहले अजमेर रेलवे स्टेशन पर आरपीएफ और जीआरपीएफ ने चलाया सघन चेकिंग अभियान। डॉग स्क्वाड और मेटल डिटेक्टर से यात्रियों के बैग किए चेक। वहीं रेलवे स्टेशन पर चलाया चेकिंग अभियान। जीआरपी डिप्टी अरविंद कुमार व थाना प्रभारी फूलचंद के नेतृत्व में स्टेशन परिसर का चप्पा चप्पा जांचा। राजस्थान अजमेर जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल यानी शनिवार को अजमेर आएंगे। बता दें कि इससे पहले आज शुक्रवार को रेलवे स्टेशन पर जीआरपी और आरपीएफ ने एक सघन चेकिंग अभियान चलाया। यहां डॉग स्क्वाड और मेटल डिटेक्टर से पूरे रेलवे स्टेशन को चेक किया गया। बता दें कि जीआरपी डिप्टी अरविंद कुमार व थाना प्रभारी फूलचंद के नेतृत्व में स्टेशन परिसर का चप्पा चप्पा जांचा गया। मामले की जानकारी देते हुए जीआरपी डिप्टी अरविंद कुमार ने बताया कि आज रेलवे स्टेशन पर सघन चेकिंग अभियान चलाया गया है, जो कि जीआरपी और आरपीएफ ने संयुक्त रूप से मिलकर यह चेकिंग अभियान चलाया है। जानकारी देते हुए आपको बता दें, पूरे मामले की जानकारी शुक्रवार को दोपहर 3 बजे पूरे मामले की जानकारी मिली। तरीके की चेकिंग की जा रही है और कहां चेकिंग कर रही है? आज जो है माननीय वीआईपी के कल आगमन प्रस्तावित है, उसको मद्देनजर जो है जीआरपी पुलिस और आरपीएफ पुलिस दोनों के जॉइंट सहयोग से यहाँ पे सघन चेकिंग की जा रही है। रेलवे स्टेशन के और प्लेटफॉर्म के प्रत्येक जगह को चेक किया गया है। संदिग्ध व्यक्ति और सामान उनको भी चेक किया गया है और वीआईपी के प्रस्थान तक ये सघन चेकिंग लगातार जारी रहेगी। इसके अलावा जो पर्याप्त जाब्ता भी यहाँ पे तैनात किया जाएगा। नहीं, अभी इस समय तक कोई संदिग्ध वस्तु नहीं मिली है। चेकिंग में आरपीएफ का जाब्ता है, हमारा जीआरपी का जाब्ता है, प्लस आरपीएफ का डॉग स्क्वाड भी मौजूद है।